जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद आरिफ और आप देख रहे हैं बेस्ट होम्योपैथिक टिप्स। अच्छा, आज का मेरा मौजू है जिन लोगों को शदीद किस्म की खांसी रहती है, तो वो खांसी का आराम नहीं आ रहा, तो आपने ऐसे करना है कि अगर आपको खुश्क खांसी है तो एक कप दूध लेना है, उसको गर्म करें और उसमें एक या दो चाय का चम्मच देसी घी का डाल लें, तो इंशाअल्लाह खुश्क खांसी होगी वो झट से खत्म हो जाएगी। और दूसरा, आपने अगर आपको खांसी परानी है, जिस तरह की मर्जी हो, आपने अदरक का टुकड़ा लेना है, उस पर थोड़ा सा नमक लगा के आपने चूसना है, तो वो आप चूसते रहें, इंशाल्लाह इससे खांसी का बहुत ही ज्यादा आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा आपने मुलट्ठी ले लेनी है पंसार स्टोर से, वो आपने चूसें या फिर उसको आपने कहवा बना लें उस मुलट्ठी के जो टुकड़ा होगा उससे, तो इंशाल्लाह आपको 100% इसका रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो दूसरे लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।